हेलो गाइस, तो आज टोचन होगा महिंद्रा और न्यूलैंड 3630 का। तो ये बराबर कर लिए हैं। टोचन स्टार्ट हो चुका है। न्यूलैंड बड़ी आराम से चल पड़ा। अब महिंद्रा एक क्लच पहले चढ़वा दी और अब भी महिंद्रा उल्टा गया। महिंद्रा की लिफ्ट भी लगवा दी। धोनी भाई की मस्ती।